हैप्पी बर्थडे टू यू। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं मेरे तमाम व्यूअर्स। तो आज हम केक बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि मुझे बेकिंग नहीं आती, कुछ भी नहीं आता। बट मेरे बेटे की बर्थडे है, मैंने सोचा आज मैं उसके लिए केक बनाऊँ खुद। तो खैर यहाँ पे कुछ चीज़ें रखी हुई हैं। ये चीनी मैंने पीस ली है क्योंकि मेरे पास पिसी चीनी नहीं थी, मैंने पीस ली है। दूध है, तो बस ये बनाते हैं। और मेरे साथ जो हेल्प करेंगी वो है अबीहा, क्योंकि लड़कियों को आपको पता है बहुत शौक होता है इन चीज़ों का। तो उसने मुझे कहा मुझे बताती जाओ, मैं करती जाऊँगी। तो खैर यहाँ पे 1 कप दूध है, उसको हमने ले लिया। इसको हम यहाँ बाउल में शामिल करेंगे। और ये जो हम केक बना रहे हैं ये हम बनाएंगे माइक्रोवेव में, बिकॉज ओवन ख़राब है, चूल्हे पर भी हम बना नहीं रहे। तो ये सिंपल मुझे लगा माइक्रोवेव में, तो हमने कहा ये ट्राई करेंगे। थोड़ा दूध गिर गया था, इसको साफ़ कर लेते हैं पहले। और इसके अलावा ये रेसिपी जो है ये मैंने 2-3 रेसिपीज़ देखी थी, उसमें से मैंने कंबाइन करके ये रेसिपी निकाली है। और अब हम इसमें शामिल कर रहे हैं सिरका। तो यहाँ पे ये हम 2 टीस्पून जितने सिरका जो है वो शामिल कर देंगे। विनेगर, इसको हमने यहाँ पे दूध में ऐड कर दिया। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि मज़ेदार वीडियोस आपको मिलती रहे। बीच में थोड़ा लेट हो चुकी थी वीडियोस के लिए क्योंकि मैं खुद बीमार हो गई थी, बट अब अल्लाह का शुक्र है तबीयत बिल्कुल सेट है। और यहाँ पे इसमें हमने वही 1/2 कप जितना ऑयल डाल दिया। इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसको अब हम एक तरफ करेंगे और इसके बाद जो है वो हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अलग एक बाउल में बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके का पैन ले लिया है, इसी में हम केक बनाएंगे। और ये गलती मुझसे हो गई थी क्योंकि मैंने बाद में बैटर जो है वो दूसरे पैन में ट्रांसफ़र नहीं किया था। तो वरना ग्रीसिंग करनी होती ना, तो केक वरना नीचे थोड़ा सा स्टिक हो जाता है, जो बाद में थोड़ा स्टिक हो गया था। तो खैर यहाँ पे हमने ले लिया 1 कप मैदा। इसमें हम शामिल करेंगे 1/2 कप जितना कोको पाउडर। मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स के लिए अलग बाउल रखा था और जो लिक्विड इंग्रेडिएंट्स थे उनके लिए मैंने अलग कप रखा था। तो ये आ गया अब आइसिंग शुगर। जो शुगर जो मैंने पीसी थी वही मैंने 1 कप ले ली। और यहाँ पे आ गया पिंच ऑफ सॉल्ट। और इसमें हम शामिल करेंगे 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स शामिल कर दिए। इसको अब हम इससे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद फिर हम इसमें अपना जो लिक्विड इंग्रेडिएंट जो हमने मिल्क, ऑयल और विनेगर का बनाया था वो हम इसमें शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप ये केक बनाएं तो आप जब ये मिक्सचर तैयार कर लें तो उसको एक अलग से पैन में ट्रांसफ़र करें। पैन को पहले ऑयल से ग्रीस करें, ऑयल या बटर से, और फिर उसमें वो मिक्सचर ट्रांसफ़र करके बनाइएगा। वैसे ज़्यादा स्टिक नहीं हुआ था, बट फिर भी जो टिप है वो मैं आपको बता रही, जो मुझसे गलती हुई, ताकि आप वो गलती ना करें। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मेरी बेटी मुझे स्पैचुला दे ही नहीं रही थी, कह रही मैं ही करूँगी, भले जितनी देर लग जाए मम्मा मैं ही करूँगी। तो काफ़ी देर मेहनत के बाद यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स हो चुका था। मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा था, मुझे आइडिया भी नहीं था, तो इसलिए मैंने इसमें 2 चम्मच जितना वार्म मिल्क और ऐड किया था। और कंसिस्टेंसी आपको मैं दिखा देती हूँ। ज़्यादा मुझे आइडिया है नहीं कंसिस्टेंसी का, बट सारी जो मेजरमेंट्स थी वो बिल्कुल ठीक बैठी थी और सब बिल्कुल ठीक था। तो ये अच्छे से मिक्सचर तैयार हो चुका था और अब इसको इसी में ही जो है ना वो माइक्रोवेव कर लेंगे। यहाँ इस पॉइंट पे आपको जाके ना ट्रे चेंज करनी थी, बट हमने इसी में ही कर लिया था माइक्रोवेव। तो इसको अच्छे से निकाल लेते हैं और इसको अब हम माइक्रोवेव में रख देंगे। और इसको अब हम 7 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। और 7 मिनट की टाइमिंग बिल्कुल परफेक्ट थी। 7 मिनट बाद बिल्कुल ये केक तैयार हो चुका था। साइड में हमने थोड़ा कट किया था चेक करने के लिए, क्योंकि सब एक्साइटेड थे, फर्स्ट टाइम बना रहे थे और खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी। और अब हम बना रहे थे इस केक के ऊपर डालने के लिए मिल्क, जिससे थोड़ा सॉफ्ट रहे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में मिल्क ले लिया था। इसमें हम शामिल करेंगे यहाँ पे आइसिंग शुगर। तो इसी चीनी मैंने और पीस ली थी, तो यहाँ पे ये मैंने आइसिंग शुगर ऐड कर दी अपने हिसाब से। और इसमें हम शामिल कर देंगे कोको पाउडर। तो यहाँ पे इसमें हमने 1 टेबल स्पून जितना कोको पाउडर ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे ये चॉकलेट मिल्क तैयार हो गया है। इसको हम केक के ऊपर पोर करेंगे। और यहाँ पे भी आप थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें, ज़्यादा एक साथ ऐड ना करें, ठीक है। जितना आपको लगे उतना ऐड करें। खुद ब खुद केक जो है वो इसको सोक करेगा, बट थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करके इसको ऐड करेंगे केक के ऊपर। तो यहाँ पे अब मैं थोड़ा थोड़ा करके इसको केक में शामिल कर रही हूँ और खुद ब खुद ही ये ना खुद अंदर चला जाएगा, केक इसको सोक करेगा, ताकि इससे हमारा जो केक है वो और सॉफ्ट बनेगा। और केक हमारा तैयार हो चुका था 7 बजे, हमने रात में कट किया था, तो उसको हमने फ्रिज में ठंडा होने के लिए भी रख दिया था। तो बहुत ही अच्छा बना था। फर्स्ट टाइम ट्राई करने के हिसाब से अच्छा था, ठीक है। अब ज़ाहिर है पहली बारी में बेकरी जैसा केक तो बनने से रहा। ये चीज़ें वैसे भी ऐसी होती है कि प्रैक्टिस करने से ही आती हैं, बट फर्स्ट टाइम ट्राई करने के लिए अच्छा था। मेरे बेटे का भी अच्छा लगा जिसके लिए बनाया था, और उसने इसी केक को कट किया था। तो जब यहाँ पे मिल्क अच्छे से सोक हो जाएगा तो यहाँ पे इसमें मैंने यहाँ पे मेल्टेड चॉकलेट है, ये मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट कर ली थी। आप चाहे तो आप डबल बॉयलर की मदद से भी मेल्ट कर सकते हैं। ये इसके ऊपर हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो यहाँ पे बस बच्चे बोल रहे थे हम डेकोरेट करें, हम डेकोरेट करें, तो सब ने मिल के थोड़ा बहुत डेकोरेट किया इस केक में। सब ने अपना हिस्सा डाला थोड़ा थोड़ा। तो यहाँ पे मेल्टेड चॉकलेट ऐड कर दी है।
और इसके बाद फिर उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने डेकोरेट कर दिया था। आप चाहें तो आप स्प्रिंकल्स हो गए, इसके अलावा आप चाहें तो चॉकलेट चिप वगैरह उनसे भी आप डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने जो है डेकोरेट किया था विथ सम बंटीज़, क्योंकि बच्चों को बंटीज़ पसंद है तो मैंने वो ली थी। तो यहाँ पे बच्चों ने कहा बंटीज़ तो हम ही ऐड करेंगे, तो दोनों बच्चे अपने हाथों में लेके बैठ गए थे बंटीज़, तो वो इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से पहले हमने स्प्रेड किया, चॉकलेट स्प्रेड। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे बस बच्चे जो है वो केक पे बंटीज़ लगाते हुए केक को डेकोरेट कर रहे थे, और इसके बाद फिर हम इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। एंड में मैं आपको फाइनल रिजल्ट दिखाती हूँ। तो ये फाइनल लुक है, इसको ठंडा करेंगे और फिर इसको कट करेंगे। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू।